क्या आप रोज़ाना हल्की खांसी और थकन महसूस करते हैं? ये सिर्फ आम ज़ुकाम नहीं, बल्कि ये जानकर आप हैरान रह जाएंगे। सांस लेने में हल्की मुश्किल, बार बार थकन या मुसलसल हल्के बुखार। हम में से ज़्यादातर लोग इस बात को नज़रअंदाज करते हैं, लेकिन ये छोटी सी अलामात बड़े मसले की निशानदेही करती है। अगर ये अलामात रोज़ाना रहें तो इसको लाइटली मत लें। वक्त पर अपने डॉक्टर से चेकअप कराएं, पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें और आराम करें। ये वीडियो अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें।